अर्थक्वेक को मेजर करने का कौन सा डिवाइस यूज किया जाता है? अर्थक्वेक को मेजर करने के लिए कौन से डिवाइस का यूज किया जाता है? जल्दी से आंसर बताइए। इलेक्ट्रोस्कोप का, सिस्मोग्राफ का, बैरोमीटर का, आममीटर का? तो बच्चों गैल्वेनोमीटर का। बच्चों गैल्वेनोमीटर जो होता है वो करंट मेजरिंग डिवाइस है। सिस्मोग्राफ का इस्तेमाल करके बच्चों इलेक्ट्रोस्कोप जो अर्थक्वेक का हम लोग मेजरमेंट लेते हैं कि कितना ज्यादा किस इंटेंसिटी के साथ अर्थक्वेक आया हुआ है। ठीक है।